नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल टेक्निकल को, साथ ही दबाइए पास में बने बेल आइकॉन को, ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल KGN टेक्निकल को और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आप तक हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पर वक्त पहुंचती रहे। दोस्तों, लेकर आ चुके हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो, कॉमेडी साउंड इफेक्ट पार्ट 4। 3 पार्ट के बारे में आपको बता चुके हैं। ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें आपको तमाम कैटेगरीज मिल जाएंगी, म्यूजिक, एंटरटेन, हॉरर और तमाम कैटेगरीज इसमें अवेलेबल है। आप चाहें तो उनका आनंद ले सकते हैं। जो जानते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में वो बिल्कुल ना देखें वीडियो को, जो लोग नहीं जानते वो अंत तक वीडियो देखें। दोस्तों, जो एप्लीकेशन का हम पहले ट्रायल लेते हैं उसके बाद ही आप लोगों के बीच लेकर आते हैं। इसमें आप इमेज भी शेयर कर सकते हैं और एप्लीकेशन भी। और दूसरी बात ये भी है कि आप इसको इंटरनेट के ही थ्रू इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटरनेट बंद होगा तो काम नहीं करेगा। दूसरी बात ये है इसमें कि एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा है और साउंड भी काफ़ी अच्छे साउंड है इसमें। म्यूज़िक वगैरह के भी हैं, एंटरटेनमेंट, हॉरर वगैरह, एनिमल्स है ना, एनिमल्स के साउंड भी है इसमें, जानवरों के। तो कई तमाम साउंड है आपको देखने को इसमें मिल जाते हैं। दोस्तों, जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ चुके हैं, हमने बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं। जो जुड़ना चाहते हैं व्हाट्सएप चैट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है और आप हमसे कमेंट बॉक्स में कोई सवाल पूछना चाहते हैं बेशक पूछ सकते हैं। और इंस्टाग्राम पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक करके जरूर जाएं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आजकल व्यूज़ ज़्यादा आ रहे हैं और लाइक की संख्या कम होती जा रही है, तो प्लीज़ वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक करके जरूर जाएं। आप देखते तो हैं, साथ साथ एक लाइक का बटन प्रेस करने में आपका कोई पैसा नहीं लगता है, कोई खर्चा नहीं लगता है। आप सिर्फ एक लाइक का बटन दबा दें और नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है वो अनसब्सक्राइब ना करें और जो सब्सक्राइब करना चाहते हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, ज़्यादा टाइम न लेते हुए चलेंगे हम वीडियो की ओर। देख लेते हैं किस तरीके से साउंड एप्लीकेशन है। लिंक कहाँ मिलेगा? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। चलते हैं एप्लीकेशन की ओर। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं। हम एक बहुत ही प्यारी एप्लीकेशन के विषय में जानेंगे जो आप इसमें तमाम कैटेगरी की मदद से तरह तरह के साउंड देख सकते हैं। ठीक है, चलते हैं एप्लीकेशन में। Folder open. Page 2 of 2. Add. 100 of buttons and sounds. 100+ अप बटन साउंड। ठीक है, एप्लीकेशन का नाम इतना बड़ा है, खराब परेशान ना हो, मिल जाएगा आपको। तो डबल टैप करूँगा इस पर। 100 of buttons and sounds. ठीक है, अब देखिए 100 of buttons and sounds. सबसे पहला Search button. सर्च, Size button. साइज, Stop button. स्टॉप, More options. मोर ऑप्शन। मोर ऑप्शन में क्या है? 100 of buttons and sounds. 100 of no interest. 100 of buttons and sounds. ठीक है, मोर ऑप्शन में खोलेंगे। More option. मोर ऑप्शन देख लेते हैं। Facebook. फेसबुक, Facebook. बस एक ही ऑप्शन में बैक कर देते हैं। 100 of buttons and sounds. More option. 100% slider. ये वॉल्यूम है 100%। आप यहाँ से कम बढ़ कर सकते हैं, देखिए। 95% slider. 100% slider. ठीक है, Selected all sounds. Button. ऑल साउंड यहाँ से आप कर सकते हो। Sound effects. Button. साउंड इफेक्ट, Animals. Button. एनिमल्स, अब आ गया है कैटेगरी एनिमल्स, Kids. Button. किड्स, Music. Button. म्यूजिक, Entertainment. Button. एंटरटेनमेंट, Sports. Button. स्पोर्ट्स, Taunt. Button. टॉन्ट, Weapons. Button. वेवेंट्स, Horror. Button. हॉरर, Crude humor. Button. क्रूड ह्यूमर, Wonderland. कोई सा जमीन का साउंड है शायद, 30 hertz. 30 हर्ट्ज, Access denied. एक्सेस डिनाइड, Access granted. एक्सेस ग्रांटेड, Action. एक्शन। Aha. आहा, अब ये साउंड बताने लगा क्योंकि कैटेगरी हमारी यहीं तक थी, हॉरर तक। Access ठीक है, 30.
तो हम एक कैटेगरी को Thought. सिलेक्ट Sports. Button. Entertainment. Thought. Button. Sports. Entertainment. Music. 1 सेकेंड। Thought. Button. Weapons. Button. Horror. Button. Horror. ये हमने हॉरर को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, ये कैटेगरी सिलेक्ट कर ली हॉरर। अब हर एक ऑप्शन के बाद सिलेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा, तो ये ज़रूरी नहीं कि आप उस पर इस तरीके से टच करो तो ये चालू हो जाए क्या साउंड, नहीं, हो सकता है कि आपको लॉन्ग प्रेस करके भी रखना पड़े उस पर। देखिए मैं दिखा देता हूँ, आप चलते हैं। Crude humor. Alien invasion. Share dots. अब देखिए Alien invasion. ये एलियन विजन एक साउंड है, मैं इस पर डबल टच करूँगा ये नहीं बजेगा। अब मैं इस पर लॉन्ग प्रेस करूँगा, देखिए आवाज़ बढ़ाता हूँ, देखिए Talk back off. हाँ। Talk back on. Stop. Stop. 1. Sports. Talk. 1 सेकेंड। Take share dots. Share. Alien share. देखिए Invasion. जब तक मैं पकड़ के रखूँगा जब तक ये बजेगा, ये छोड़ दिया, ये बंद हो गया। Share. Aliens. और दिखा Share दूँ, dots. ये Button. शेयर है, शेयर करना है आपको अगले उसमें बताऊँगा, मतलब Backward इसी में trigger. बताऊँगा, आगे चलते। मान लीजिए आपको ये साउंड पसंद आया तो आपने छोड़ दिया, Share dots. ये शेयर डॉट है ना, इस पर आप टच करेंगे। Backward record. अब देखिए Add to favorites. ऐड फेवरेट, Save as ringtone. सेव रिंगटोन कर सकते हो, Save as notification. मैसेज की रिंगटोन कर सकते हो, Share sound. शेयर साउंड आप व्हाट्सअप फेसबुक पे कर सकते हो, Share image. इमेज भी कर सकते हो, यहाँ से फोटो वगैरह निकाल के बैक करेंगे, दूसरी कैटेगरी देखेंगे। बहुत सारी कैटेगरीज है, इसमें आपको 3-4 कैटेगरी दिखाऊंगा। Back. Alien share. Select topics. Entertainment. Music. Kids. Button. Animals. ठीक है, एनिमल्स मैंने सेलेक्ट किया, यानी जानवर, पशु पक्षी। Sports. Button. Talk. Button. Weapon. Horror. Crude. Elses. Share dot. देखिए Elses. ये गाय हो गई, Share. Anteater. तमाम साउंड मिलेंगे। देखिए अब दूसरी कैटेगरी आपको दिखा दूं, मैं हर एक कैटेगरी 2-3 साउंड आपको बताऊंगा बस। Details percent. Share. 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 Birds. Share. And share dots. Else. Crude. Talk. Smoke. Entertainment. अब Button. एंटरटेनमेंट देख लेते हैं हम, ऐसी तमाम कैटेगरियां हैं। Crude humor. One hill. All right. Action. One hill and देखिए action. Share dot. Button. Action. एक्शन का देखें, Obscure scene. Obscure scene. Take Share 2. dot. All Action. rise. All rise. Share. R. तो दोस्तों इस तरीके के तमाम साउंड आपको मिल जाएंगे और तमाम कैटेगरीज आपको मिल जाएंगी, तो आप इसमें वो भी कर सकते हैं, है ना। तो आपको किसी को शेयर वगैरह करना हो तो मैंने ये शेयर करने का तरीका आपको बता दूं। Share dots. तो ये Button. साउंड All है, rise. ऑल राइट्स, आप इसको प्ले करके देख लेंगे। इसके बाद ये शेयर है, इस पर आप टच All करेंगे। rise. Add to favorites. ऐड फेवरेट, Save as सेव रिंगटोन, Save as notification. नोटिफिकेशन, Share sound. शेयर साउंड, Share image. इमेज। तो दोस्तों हमें उम्मीद ही नहीं, आपकी तो पूर्ण विश्वास है आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। तो फिर कभी मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।